दोस्तों क्या आप जानते हैं हेलीकॉप्टर के उतरने वाली जगह पर हमेशा एच क्यों लिखा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि हेलीकॉप्टर का पहला नाम एच से शुरू होता है इसलिए इसके हेलीपैड पर एच ही लिखा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो फिर हेलीपैड पर हमेशा एच क्यों लिखा जाता है, चलिए जानते हैं। पर दोस्तों मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, प्लीज इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि चैनल बहुत ज्यादा डाउन हो चुका है। दोस्तों एक हेलीकॉप्टर को लैंड करना काफी खतरनाक काम होता है और लैंडिंग के लिए एक ऐसी जगह चुनी जाती है जो बिल्कुल साफ और क्लीन हो। ऐसे में हेलीकॉप्टर के पंखे नीचे पड़ी हुई किसी भी चीज को अपनी तरफ खींच लेते हैं और हेलीकॉप्टर का बैलेंस बिगड़ने की वजह से वो क्रैश भी कर सकता है। इसीलिए बिल्डिंग पर या जमीन पर एक ठोस जगह बनाई जाती है जिसके ऊपर एच बना हुआ होता है। ये एच पायलट को बताता है कि हेलीकॉप्टर का मुंह किस तरफ रखना है और पूंछ किस तरफ रखनी है।